हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube चैनल असीम मॉनिटर पर। अगर दोस्तों आपको भी फेसबुक के अंदर कोई भी अगर आप वीडियो देखना चाहते हो, उस वीडियो का दोस्तों साउंड आपको सुनाई नहीं दे रहा है, इस तरीके से प्रॉब्लम आ जाता है। दिस रील हैज नो साउंड एंड नीचे आपको दिखा रहा है ऑडियो में बिकम अनअवेलेबल बिकॉज ऑफ म्यूजिक राइट चेंज और अदर इश्यूज करके एक प्रॉब्लम आ रहा है फेसबुक के अंदर। यानी अभी के टाइम पर अगर आप कोई भी वीडियो देखने जाते हो या रील्स वीडियो देखने जाते हो, तो अगर आपको दोस्तों इस तरीके का प्रॉब्लम आ रहा है तो वीडियो को फुल वॉच करना। इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा इस प्रॉब्लम को आप कैसे सही करो। जैसा अभी देख सकते हैं मेरा ये फेसबुक का वीडियो है, यहाँ पर मुझे साउंड आ रहा है, लेकिन बहुत लोगों को दोस्तों साउंड नहीं आ रहा है। बहुत लोग वीडियो में साउंड उसको सुनाई नहीं दे रहा है। तो अगर आपके भी साथ सेम प्रॉब्लम है तो वीडियो को फुल वॉच करना। एंड अगर आप दोस्तों चैनल पर पहली बार है तो चैनल को प्लीज सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। तो मैं आपको 100% सॉल्यूशन दूंगा ये प्रॉब्लम क्यों आ रहा है एंड कैसे सही होगा। तो पहले बता दो दोस्तों, ये जो प्रॉब्लम है ये काफी लोगों को अभी के टाइम पर दिख रहा है, यानी कि हो रहा है, उसके पास आ रहा है। तो आपको क्या करना पड़ेगा, तो आप फर्स्ट यहाँ से बैक कर लीजिएगा दोस्तों। बैक कर लेने के बाद जो आपको पहला काम करना पड़ेगा दोस्तों, तो वो सबको करना पड़ता है। आपको जो गूगल प्ले स्टोर एप्लीकेशन है, तो गूगल प्ले स्टोर ओपन करके सिंपल आपको सर्च बार में आकर सर्च कर लेना होगा फेसबुक। इस तरीके से आप सर्च कर लीजिएगा फेसबुक। अगर आपका दोस्तों फेसबुक ऐप अपडेट आए, पहले आप देख लीजिएगा अपडेट आएगा तो पहले आप इसको अपडेट कर लीजिएगा। जैसे आपका दोस्तों फेसबुक ऐप अपडेट हो जाएगा, अपडेट कंप्लीट करने के बाद दूसरा नंबर काम जो है वहां से बैक करके जो सेटिंग एप्लीकेशन है दोस्तों, यहाँ पर आपको दिखा देता हूँ, सेटिंग को ओपन कर लेना होगा। ओपन कर लेने के बाद यहाँ पर आपका सेटिंग मोबाइल में ओपन हो जाएगा। आपका मोबाइल पर जितने भी ऐप है सभी ऐप दिख जाएगा। तो आपको यहाँ पर ऐप्स में क्लिक कर लेना होगा। ऐप्स या ऐप मैनेजमेंट में क्लिक करने के बाद आपका मोबाइल पर जितने भी ऐप दिख जाएगा यहाँ पर। तो यहाँ पर आपको चेक कर लेना दोस्तों जो फेसबुक एप्लीकेशन कहाँ पर है। जैसे अगर आप देखोगे मेरे यहाँ पर फेसबुक यहाँ पर है, तो आपको अपना फेसबुक का ऊपर क्लिक करके इसका दोस्तों आपको स्टोरेज में क्लिक कर लेना होगा। इसका क्लियर कैचे कर लेना होगा एंड आप इसका क्लियर डेटा भी कर लीजिएगा अगर आपको पासवर्ड पता है। उसके बाद से बैक कर लीजिएगा। बैक कर लेने के बाद आपको फेसबुक ओपन कर लेना होगा। जो भी वीडियो में ये प्रॉब्लम आया दोस्तों आप देख लीजिएगा, आपका दोस्तों ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। अगर आपको दोस्तों फिर भी ये प्रॉब्लम आ रहा है तो आप और एक काम कर सकते हो। सिंपल आपको अपना फेसबुक में आने के बाद प्रोफाइल आइकन दिख जाएगा 3 लाइन, उसका ऊपर क्लिक करके नीचे आने का होगा। यहाँ पर आपको मिल जाएगा हेल्प एंड सपोर्ट। इस ऑप्शन में क्लिक करके रिपोर्ट ए प्रॉब्लम है, इसका ऊपर क्लिक कर लेना होगा। उसका नीचे मिल जाएगा कंटिन्यू टू रिपोर्ट ए प्रॉब्लम, तो इसका ऊपर आपको क्लिक कर लेना होगा। जैसे इसका ऊपर क्लिक कर लेते हो तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा इंक्लूड। इसका ऊपर क्लिक करके आपको दोस्तों यहाँ पर सेटिंग ऑप्शन मिल जाएगा। मैं आपको दिखा देता हूँ सेटिंग। तो सेटिंग में क्लिक कर लेना होगा। उसके यहाँ पर आपको लिखना होगा फेसबुक वीडियो साउंड प्रॉब्लम। यहाँ पर लिख दीजिएगा फेसबुक वीडियो साउंड, इस तरीके से साउंड प्रॉब्लम। उसके यहाँ पर आपको लिखना होगा प्लीज प्लीज फिक्स इट एज सुन एज पॉसिबल, थैंक्स। लिखने के बाद आप सेंड में क्लिक कर दोगे दोस्तों। सेंड में क्लिक कर लेने के बाद आपका जो ये जो रिपोर्ट है ये फेसबुक टीम के ऊपर चला जाएगा। यानी ये प्रॉब्लम दोस्तों आपका कम से कम 6 से 12 घंटा लगेगा, सॉल्व हो जाएगा। ये आपसे प्रॉब्लम सॉल्व होगा दोस्तों। कभी कभी ये ग्लिच हो जाता है। अगर आपका सॉल्व नहीं हो रहा है तो कभी क्या हो जाता है दोस्तों, फेसबुक के अंदर जो भी वो साउंड दिया था वो साउंड हट गया है या आपको ये हटा दिया गया है। तो ये आप देख लीजिएगा। एंड वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।